जैसे कि आप हमारे सामने देख सकते हैं, मैं आप लोगों को बता दूं, ये एक महिंद्रा कंपनी का मोटर है और कुछ इस तरीके से दिखता है। मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोगों को ये महिंद्रा की जो मोटर है इसको रिपेयरिंग करना सीखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, क्योंकि बहुत ही जल्द हमारे इस चैनल पे ये जो महिंद्रा कंपनी का मोटर आते हैं इसके बारे में फुल डिटेल्स वीडियो लाने वाला हूं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट करना ना भूलें, क्योंकि हमारे इस चैनल पे ई रिक्शा एंड इलेक्ट्रिक स्कूटी से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, खुश रहिए, बाय बाय।